यह है स्कॉर्पियो एलेक्स मॉडल। ये गाड़ी में प्रॉब्लम है, स्टार्ट तो होती है मगर रेस नहीं हो रही, 2 के ऊपर आरपीएम नहीं जा रहा है, मिसिंग करने लगती है गाड़ी। पूरा वायरिंग यहाँ से खोला हुआ है, देखते हैं ये वायरिंग का है या ईसीएम का है। ये है स्कॉर्पियो एलेक्स मॉडल, इसका ईसीएम। इसका पिन आउट क्या है, कैसा है, इसका वायरिंग डायग्राम के बारे में जानेंगे। चलिए चलते हैं, वायरिंग के बारे में आपको डिटेल बताते हैं। कौन सा पिन कहाँ जाता है, कौन सा सेंसर का वायर कहाँ से आता है, पूरा जानकारी। वीडियो थोड़ा लंबा होगा मगर प्यार से देखिएगा तो समझ में आएगा। यह है पूरा वायरिंग का डायग्राम, डिटेल देख लीजिए। अभी चलिए इसको झूम करके बताते हैं। एसीएम में ऐसा 2 सॉकेट आता है, ए और ए। सॉकेट नंबर ए, सॉकेट नंबर के। ये देखिए, और इसको झूम करते हैं। पहले इस सॉकेट के बारे में जानेंगे। इसमें पिन में कितना आता है, 94 पिन है इसके अंदर। कौन सा क्या क्या काम है इसका, पहले इस सॉकेट के बारे में जानेंगे। इसका वायरिंग कहाँ जाता है, ये देखिए के सॉकेट। अब जितना भी देख रहे हैं के, और झूम करता हूँ आपको। के नंबर, सॉकेट नंबर 01 पिन नंबर, एसीएम का पिन नंबर। ये K2 है 72 पिन नंबर। के बोलो तो सॉकेट का नंबर होता है, 72 है जो पिन नंबर एसीएम का। ये RW लिखा हुआ है यहाँ पे, एक कलर कोड है, रेड एंड वाइट। हेलो बबलू भाई, इधर रुको। यह है इसका 1 नंबर पिन में, देखिए क्या आता है। जब ये देखिए रिले, ईसीएम का मेन रिले, जब रिले ऑन होगा तो ईसीएम में 1 नंबर पिन में करंट आएगा। यहाँ फ्यूज लगा रहेगा 10 एम्पेयर का, और इसमें 1 नंबर पर करंट आएगा। और रिले में करंट कैसे जाएगा, रिले में देखिए रिले का कैसा वायरिंग है। ये देखिए WW जो लिखा हुआ है, ये पॉजिटिव वायर है, बैटरी का सप्लाई रहता है। मगर रिले को ऑन करने के लिए नेगेटिव चाहिए। नेगेटिव चाहिए तो नेगेटिव कहाँ से जाएगा, एसीएम के पिन 72 नंबर से एसीएम को नेगेटिव आ जाएगा। ये देखिए यहाँ से ऐसा दिखा रहा है, ये जो जा रहा है आपका, ये लाइन, ये एसीएम के रिले में जा रहा है, नेगेटिव वायर जाता है तो आपका रिले ऑन होगा। पहले अच्छे से समझ लीजिए पिन का।
अब 05 और 03 एसीएम का जो एसीएम के अंदर जो बड़ा पिन आता है वो 5 और 3 ये दोनों कॉमन है। यहाँ से जब रिले ऑन होगा तो यहाँ सप्लाई आएगा, देखिए यहाँ पे सप्लाई आएगा, ये कॉमन है। K70 में चेक लाइन इंजन जो डायग्नोस्टिक करते हैं, जो ब्लिंक करता है वो इसका है। और 27 दूसरा चेक नंबर के लाइन में जाता है। K29 इंजन कूलेंट टेम्परेचर में जाता है। (94) हाई टेम्परेचर वार्निंग, जो गाड़ी गर्म हो जाती है तो उसका लाइट के लिए जाता है यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे। और ये देखिए K58 क्लच स्विच में जाता है। नंबर देखिए कहाँ से कहाँ जा रहा है, ब्रेक स्विच में जा रहा है, ब्रेक लाइट में जा रहा है। कभी भी आप लोग को अगर इसको वीडियो समझ में नहीं आ रहा है तो वीडियो को पॉज करके रुक के आप देख सकते हैं। इसके लिए मैं स्लो वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप लोग को समझ में आ जाए। अब चलिए यहाँ चलते, इधर यहाँ पर क्रूज कंट्रोल लगा है, उसका लाइट आएगा। अब ईसीएम को अर्थिंग किस में आता है तो BK2246 ये तीनों कॉमन रहता है। इसमें ब्लैक कलर का वायर लगेगा, चेसी वायर से अर्थिंग आएगा, ये देखिए नेगेटिव वायर आएगा यहाँ से। और यहाँ से देखिए K75 स्पीडोमीटर से यहाँ जाता है उसमें। फिर इधर आया AC एक्सीलेटर पेंडल। एक्सीलेटर पेंडल में जो वायर आता है 6 वायर लगा है, 1 2 3 4 5 6। तो के सॉकेट से आएगा 45 09 30 46 ये नंबर है उसका। यहाँ पे देखिए यहाँ लास्ट 54 AC में रिले में जाता है। आराम से देखिए इसको और समझ लीजिए कौन सा वायर कहाँ जाता है। फिर आगे मैं वीडियो बना रहा हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ईसीएम में सिग्नल ऑन करने पे देखिए यहाँ से पिन आ रहा है मेन K28, यहाँ में इग्निशन आएगा। इग्निशन कहाँ से आ रहेगा, स्विच ऑन करेंगे, यहाँ से फ्यूज 20 एम्पीयर का फ्यूज लगा हुआ है, यहाँ से सिग्नल वायर आएगा। फिर यहाँ आते हुए एसीएम के 28 नंबर पिन में आएगा। ये जो आपको डायग्राम बताया ये सॉकेट नंबर इसका था K का। अब सॉकेट नंबर 1 की जानकारी बताएंगे आपको। इसमें इसका वायरिंग कहाँ कहाँ जाता है। इसको देखिए, इसमें 60 पिन लगा हुआ रहता है, 60 पिन ये है। इसका वायरिंग कहाँ कहाँ जाता है, कौन सा सेंसर में जाता है ये चेक कर लीजिए। ऐसा सॉकेट लगा रहता है एसीएम में और सॉकेट इसका लोकेशन यहाँ पे है। इस सॉकेट का नंबर A है
और यहाँ वायरिंग के लिए आपको भी ए मिलेगा, A60 यानी 60 नंबर। अब देखिए A60 में कौन सा कहाँ वायर जाते हैं, EGR का जो वाल्व रहता है वैक्यूम पंप, वहाँ जाएगा, उसमें जाता है। और यहाँ से पॉजिटिव सेंसर में आता है, सिर्फ फ्यूज जहाँ लगाता है फ्यूज से आएगा। ये देखिए मास सेंसर जो आता है, 1 2 3 4 5 वायर का मास सेंसर आता है। ये देखिए यहाँ लगा हुआ आता है। ये इग्निशन आएगा, ये जो दिख रहा है डायरेक्ट स्विच ऑन करेंगे, इग्निशन आएगा इसमें। और बाकी वायरिंग है जो ECM से जाएगा, 20 नंबर, 42, 44, 37, ये सब जाएगा आपको ECM से। अब हाई प्रेशर पंप जो इंजन के पास लगा रहता है, उसका वायरिंग देखिए कहाँ से आता है, 19 नंबर पिन और 14 नंबर पिन में जाएगा। इंजेक्टर का वायर, इंजेक्टर 1, इंजेक्टर 4, इंजेक्टर 2, इसका कहाँ से वायर जाता है इंजेक्टर में, A16, ये देखिए 60 नंबर पिन और 47 नंबर पिन इंजेक्टर में जाता है ECM के से। इंजेक्टर नंबर 4 में कहाँ से जाता है, पिन नंबर 17 और पिन नंबर 33। ऐसी करके आपको देखिए सब है यहाँ पे आया हुआ है इंजेक्टर के बारे में। ये देखिए ये जो बूस्ट टर्बो में स्विच लगा रहता है वैक्यूम, जो टर्बो में जो पाइप के थ्रू लगता है वैक्यूम पाइप, उसका वायरिंग कहाँ से जाएगा, 15 नंबर पिन से। और ये आएगा आपको पॉजिटिव स्विच देने पे, और 15 नंबर पिन से ग्राउंड जाएगा, जो आपको मिलता है ग्राउंड। और ये बूस्टर में टर्बो में लगा रहता है। इसका पाइप टर्बो में लगा रहता है, और यहाँ से सोनेट एक स्विच रहता है, फर्क वाल बोलते हैं जिसको, वो स्विच के थ्रू वहाँ से जाता है। तो यहाँ से आपको पॉजिटिव आ गया स्विच से, और ग्राउंड मिल गया ECM के पिन नंबर 15 से। तो इसका हो गया वायरिंग। अब चलिए देखते हैं इसका सेंसर, इंजन स्पीड सेंसर। ये देखिए यहाँ लगा रहता है, 27, 12 और 21 आएगा। ये है कैम सेंसर। कैम सेंसर का वायरिंग के बारे में भी आपको टोटल बता रहे हैं आपको। पिन नंबर 11, 50 और 20 से आएगा। यह हुआ रेल प्रेशर सेंसर। रेल प्रेशर सेंसर में भी 3 वायर आता है, 1 2 3। तो उसका पिन नंबर 28, 43 और 8 यहाँ से आएगा। एक कूलन टेम्परेचर सेंसर जो लगा है, इसका आएगा 58, 41। फ्यूल टेम्परेचर सेंसर जो फिल्टर में लगा रहता है, उसका आएगा 52, 51। और ये देखिए बूस्ट प्रेशर सेंसर जो लगा रहता है एयर क्लीनर के पास, इंजन के ऊपर लगा रहता है। 1 2 3 वायर आता है, बूस्ट प्रेशर सेंसर का है। पिन नंबर 40, 23 और 13 यहाँ से आएगा। इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं वायरिंग का। और फिर भी कुछ दिक्कत हो, समस्या हो,
तो हमें आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। मैं पूरी जानकारी देने की कोशिश करूँगा आपको, ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। ये है स्कॉर्पियो को वायरिंग डायग्राम ECM का। मैं सोचा आप लोग को डिटेल बता दूं, थोड़ा हेल्प हो जाएगा काम करने वाले को। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं ऐसा ही भी वायरिंग बहुत देने वाला हूँ बना के आप लोगों को। और किस चीज़ का वायरिंग चाहिए वो भी हमें कमेंट करके बताइए, ताकि मैं वायरिंग आप लोग को भेज सकूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।